फ्रेंड, आज कैट वेयर कैसा क्लाम करना है मैं आपको बताता हूँ। आइए देखते कैसा क्लाम करना है। ठीक है, पहले वायर को कट करना है। कैसा कट करना है, ये जो राउंड है ना, ये राउंड और इसका ऊपर ब्लेड है, देखो ये राउंड और ब्लेड दोनों को मिला के कट करना है। ठीक है, देखो मैं कैसे करता हूँ। ये देखो कट हो गया। कट होने के बाद में उसको निकाल देता हूँ। निकालने के बाद ये जो प्लास्टिक कवर है, प्लास्टिक कवर को ऐसा कट करना है। ठीक है, ये भी जो धागा है वो धागा को भी कट कर देना है। ठीक है, ये प्लास्टिक कुछ काम को नहीं आता, ये दोनों को हम कट कर देने का है। ठीक है, कट करने का बाद ये जो ऐसा वायर है उसको पहले खोल देंगे। ठीक है, पहले खोल देंगे। खोल दिया। अभी ये वायर को क्या करना है, सीरियल वाइज हमारे को रखना है। ठीक है, इंटरनेशनल कोड का हिसाब से हमारे को रखना है। रखी हुई हिसाब से क्लाम करना है। पहले क्या वायर रखना है, व्हाइट ऑरेंज रखना है। व्हाइट ऑरेंज का बाद ऑरेंज रखना है। ठीक है, व्हाइट ऑरेंज ऑरेंज, ऑरेंज के बाद व्हाइट ग्रीन रखना है। ठीक है, ऐसा रखना है, व्हाइट ग्रीन। व्हाइट ग्रीन रखने के बाद ब्लू वायर रखना है। ठीक है, ब्लू वायर रखने के बाद व्हाइट ब्लू रखना है। ठीक है, ऐसा ऐसा रखना है। ठीक है, व्हाइट ब्लू हमारा ग्रीन वायर रखना है। ठीक है, ग्रीन वायर रखने के बाद व्हाइट ब्राउन वायर रखना है। व्हाइट ब्राउन रखेगा तो ब्राउन वायर रखना है। ठीक है, अभी देख लो, हम चेक कर लेंगे। पहले ऐसा करके चेक करेंगे। हमारा वायर व्हाइट ऑरेंज है, देखिए व्हाइट ऑरेंज है, ऑरेंज, उसका बाद वाइट ग्रीन है, देख रहा वाइट ग्रीन। ठीक है, उसका बाद ब्लू, वाइट ब्लू। ठीक है, उसका बाद ग्रीन, उसका बाद वाइट ब्राउन, उसका बाद ब्राउन। ये वायर अच्छा तरीके से रख लेना है। रखने के बाद हमारा इधर ऐसा हाथ में रखना, जैसा 10 mm में दूरी से रखना है। ये वायर जैसा थोड़ा अंदर जाए, क्लाम्प करने में अच्छा फिनिशिंग देखा जाए। ठीक है, ये हमारा क्लाम्प है। ठीक है, उसका बाद हम क्या करेंगे, ये कट कर देना है। ऐसा कट करना है। हमारा इधर कटिंग करने के लिए दिया है हुआ है, ये क्लैंपिंग टूल से कट करना है। ठीक है, ओके, कटिंग हो गया। कटिंग होने के बाद अब ये क्लाम को फंसा देंगे। ये क्लाम को ऐसा फंसा देंगे। ठीक है, फंसना है, थोड़ा ऐसा ऐसा कर देने का है, जैसा कि वो यार पूरा अंदर चले जाना है। ठीक है, अभी हमारा वो यार पूरा फंस गया। फंस गया के बाद थोड़ा अच्छा से देखना है वो यार अंदर लास्ट तक गया नहीं गया। उसका तो और एक बार चेक करना है, वाइट ऑरेंज ऑरेंज, वाइट ग्रीन ब्लू। ठीक है, एक मिनट। हम्म, उसका तो वाइट ब्लू ग्रीन, वाइट ब्राउन ब्राउन, हमारा पूरा कलर कोड सेम बराबर रुक गया। रुकने के बाद हम क्या करना है, ये हमारा फेस इस तरफ रखना है, ये जो प्रेस करना है इस तरफ रखना है। अभी क्लाम को हम इस तरफ दबाएंगे, ये दबा देंगे। ठीक है, हमारा ये क्लैंपिंग हो गया। ठीक है, पहले क्लैंपिंग करने का टाइम में कलर कोड में ध्यान रखना है, थोड़ा अच्छा से चेक करना है, उसका क्लैंप को दबाना है। आप गलती से समझो दबा दिया, आपका नेट नहीं आता, हम सीसी कैमरा भी इधर सीसी कैमरा वर्क कर रहे हैं तो कैमरा नहीं आता, कौन सा कैमरा नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा, फिर चेक करने ढूंढने में हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट होता। तो अच्छा है कि हम इधर से अभी थोड़ा टाइम लगने तो अच्छा से चेक करके अच्छा से क्लैंप करेंगे, जो कि हमारा दोबारा चेक करने का ही ज़रूरत नहीं पड़ता। ठीक है, अभी क्लैंप कैसा करना है, क्लैंप हो गया। ठीक है, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दूसरा को भी शेयर कीजिए। शेयर करें तो आपका फ्रेंड लोग को शेयर करते हो, उनको भी मालूम हो सकता है कैसा क्लैंपिंग करना है क्या नहीं। कुछ कुछ इलेक्ट्रिशियन भैया को भी ये सब क्लैंपिंग करना पड़ता, बड़ा बड़ा साइट में ऑफिस में क्लैंपिंग करना पड़ता है, उनको भी मालूम नहीं पड़ता। तो उनको भी मालूम हो जाता है कैसा क्लैंपिंग करना है, उन्होंने भी देख के क्लैंप कर सकते हैं। ठीक है,